आसान उपायों से गले की खराश और खांसी को दूर करें। सर्दी के मौसम में खांसी, जुकाम और गले में खराश होना आम बात है। गले की खराश को ठीक करने के लिए हम आपको कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बता रहे हैं। और भी बेहतरीन वीडियोस के लिए हमारे YouTube चैनल वर्ड टू वर्ड न्यूज को अभी सब्सक्राइब करें। मसाला चाय। लौंग, तुलसी, अदरक और काली मिर्च को पानी में डालकर उबालें। इसके बाद इसमें चाय पत्ती डालकर चाय बनाएं। इस चाय को गर्म ही पिएं। यह गले के लिए बेहद लाभदायक उपाय है। अदरक के एंटीबैक्टीरियल गुण गले के इन्फेक्शन और दर्द से राहत देते हैं। 1 कप पानी में अदरक डालकर उबालें। हल्का गुनगुना करके इसमें शहद मिलाएं और 2 बार पिएं। भाप लेना। कई बार गले के सूखने के कारण भी गले में इन्फेक्शन की शिकायत होती है। ऐसे में किसी बड़े बर्तन में गुनगुना पानी करके तौलिए से मुंह ढककर भाप लें। लहसुन में मौजूद एलिसिन जीवाणुओं को मारने के साथ ही गले की सूजन और दर्द को भी कम करता है। इसके लिए गालों के दोनों तरफ लहसुन की एक कली रखकर धीरे धीरे चूसते रहें। गुनगुने पानी और नमक का गरारा। नमक सूजन को कम करता है, जिससे दर्द में राहत मिलती है। उपचार के लिए 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर घोलें और इस पानी से दिन में 3 बार गरारे करें। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे जरूर से जरूर लाइक करें और हमारे YouTube चैनल वर्ड टू वर्ड न्यूज को सब्सक्राइब करें।